नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं हमारा वाईफाई टीचशाला यूट्यूब चैनल और यहाँ पर हार्ट का जो हमारा टेस्ट तीसरा टेस्ट ले रहे हैं। हम लगातार हर संडे को टेस्ट लेते आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको बता दें, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टाइपिंग नोट्स मिल जाएंगे, हमारा टाइप टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा और वाईफाई टीचर उसको ज्वाइन कर लीजिए। और ग्रुप के अंदर मैं टाइपिंग आपने कौन सा टाइपिंग पेज करना वो भी मैं डाल देता हूँ, अपने अपने ही पेजों से मैं डालूंगा, ठीक है। आज और एक दिन मैं अलग से बना के डालूंगा, आपको वो भी देंगे। और यहाँ पर 30 क्वेश्चन आपको बताऊंगा। ऊपर क्वेश्चन है, नीचे ऑप्शन टाइप ही आंसर है। अगर आपको इनके आंसर बताने हैं, ये टेस्ट है आपका, ठीक है। 10 या 14 12 जो मिनट का होगा टेस्ट रहेगा आपका यहाँ पर। और वैसे तो 15 मिनट का होता है, लेकिन यहाँ स्लाइड में कई बार आगे पीछे हो जाता है टाइम। और यहाँ पर आपको बताऊं, जैसे आपने पहले क्वेश्चन का आंसर डालना है, ठीक है। तो यानी कि पहला लिखना है और फिर डैश लगा के, फिर जैसे आंसर पहले का इसका आंसर आ गया 2, तो यानी कि एक लिखकर और डैश लगाकर, जैसे प्रश्न लिखा है एक और डैश और 2, यानी कि पहले का दूसरा है, ऐसे ही दूसरे का जो भी तो 2 डैश 4 ऐसे लिखना है आपने डिस्क्रिप्शन में, सॉरी कमेंट बॉक्स में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में लिखना है। और आप साथ में एक पेज ले लीजिए, एक पेज में भी आप लिखते रहिए आपको, ठीक है। एक पेज ले लीजिए, वो भी आप रखिए। और आंसर इसके हम आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा सभी के, ठीक है। अभी अपने पेज में एक पेज लेके उसमें भी आपने ऐसे ही करना था, आपको आपको आसानी रहे आपके आंसर मिलाने में। जिसके कितने नंबर आए वो कमेंट बॉक्स में करके बताना, और जो टाइपिंग स्पीड आएगी आपने वो भी बतानी है। देखिए पहला क्वेश्चन है, इंग्लिश में बोलेंगे सभी कुछ, हिंदी में कुछ नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है। पास होने के लिए आपको 15 नंबर लेने हैं। और टाइपिंग टेस्ट सभी को देना, चाहे वो फेल हो यहाँ पर चाहे पास हो, ठीक है। पहला क्वेश्चन, व्हाट इज द शॉर्टकट की टू क्लोज एक्टिव डॉक्यूमेंट इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ऑप्शन है आपको, फर्स्ट ऑप्शन है कंट्रोल प्लस F4, सेकंड ऑप्शन है शिफ्ट प्लस F4, थर्ड ऑप्शन है कंट्रोल प्लस शिफ्ट 4, फोर्थ है नन ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच डू यू चूज टू क्रिएट फुटर इन MS ऑफिस 2003। ये मैंने लिखा है, ऐसे लिखा हुआ मैंने, बिल्कुल वहां पे नहीं भी आएगा। और जो आप इसका हेडर फुटर का चक्कर है वो भी यहाँ पे समझ में आएगा आपको, ठीक है। फर्स्ट रहेगा फॉर्मेट हीडर एंड फुटर, दूसरा है व्यू फुटर, तीसरा इंसर्ट हीडर एंड फुटर, फोर्थ है व्यू हीडर एंड फुटर। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, विच डू यू प्रेस टू फोर्स ए पेज ब्रेक। चार ऑप्शन है, फर्स्ट है कंट्रोल प्लस एल्ट, सेकंड कंट्रोल प्लस ब्रेक, और थर्ड कंट्रोल प्लस एंटर, और फोर्थ है नन ऑफ द अबव। और फोर्थ क्वेश्चन रहेगा आपका, what is the shortcut key to undo the last action in a document। आंसर देखिए, कंट्रोल प्लस एक्स, कंट्रोल प्लस वाई, कंट्रोल प्लस जेड, नन ऑफ द अबव। नेक्स्ट, what is the shortcut key for font dialog box। फर्स्ट है कंट्रोल प्लस एफ, सेकंड कंट्रोल प्लस डी, थर्ड कंट्रोल प्लस जी, और फोर्थ है नन ऑफ द अबव। आंसर कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए, और अपने डायरी में अपने जो पेज है लेके बैठ जाइए, किताब में यानी बुक में लिख लीजिए साथ में जो आपके आंसर है, जैसे तरीका मैंने बताया सही। मेन स्टोरेज इज आल्सो कॉल्ड, आंसर है एक्यूमुलेटर और कंट्रोल यूनिट, रजिस्टर यूनिट, मेमोरी। नेक्स्ट, विच इज वैलिड स्टेटमेंट। 1 KB इक्वल 1024 बाइट्स, 1 MB इक्वल 1024 बाइट्स, 1 KB इक्वल 1000 बाइट्स, और 1 MB इक्वल 1000 बाइट्स। जो आंसर है कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगला है MICR स्टैंड फॉर, यानी कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, देखिए। नेक्स्ट, पहला आंसर मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, सेकंड है मैग्नेटिक इंक कोड रीडर, मैग्नेटिक इंक केस रीडर, फोर्थ है नन ऑफ द अबव। नेक्स्ट, द सेकंड जनरेशन कंप्यूटर वाज बेस्ड ऑन, आंसर आएगा वैक्यूम ट्यूब, सिलिकॉन चिप्स, ट्रांजिस्टर, बायोचिप। नेक्स्ट,
द थर्ड जनरेशन कंप्यूटर है, ये जी लग गया, ये कंप्यूटर आएगा, CPU TR कंप्यूटर वाज मेड विद वैक्यूम ट्यूब, डिस्क्रीट कंपोनेंट्स, IC, बायोज। नेक्स्ट, प्राइमरी मेमोरी स्टोरेज, आंसर है, चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है डाटा अलोन, सेकंड ऑप्शन आएगा प्रोग्राम अलोन, प्रोग्राम्स अलोन, और थर्ड है रिजल्ट अलोन, और फोर्थ है ऑल ऑफ दीज। नेक्स्ट, मेमोरी यूनिट इज वन पार्ट ऑफ, फर्स्ट आंसर है इनपुट डिवाइस, सेकंड है कंट्रोल यूनिट, थर्ड आएगा आउटपुट डिवाइस, फोर्थ है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है द अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइसेस आर, फर्स्ट ऑप्शन अबकास, सेकंड क्लॉक, और थर्ड रहेगा डिफरेंस इंजन, और फोर्थ है नन ऑफ दीज। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन आउटपुट डिवाइस, फर्स्ट है स्कैनर, प्रिंटर, फ्लैट स्क्रीन, टच स्क्रीन। नेक्स्ट, विच 15 क्वेश्चन आ गया, विच इज नॉट ए व्यू फॉर डिस्प्लेइंग ए रिपोर्ट ऑब्जेक्ट, फर्स्ट है डाटा सीट व्यू, डिजाइन व्यू, प्रिंट प्रीव्यू, और लेआउट प्रीव्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, द डिफॉल्ट header of for a worksheet is, फर्स्ट ऑप्शन है यूजर नेम, सेकंड डेट एंड टाइम, थर्ड सीट टैब नेम, फोर्थ है नन। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर्मूला इन एक्सेल स्टार्ट विद, फर्स्ट रहेगा परसेंटेज का, इक्वल का, प्लस का, और माइनस का। जो भी आपको आंसर सही लगे हैं कमेंट बॉक्स में आप जो मेरे द्वारा बताया गया तरीका है उसके अनुसार आप लिख दीजिए। 18वां क्वेश्चन आ गया है, 18 क्वेश्चन, द पोर्शन ऑफ द इंटरनेट दैट कंटेन्स गोफर साइट्स, फर्स्ट है गोफर होम पेज, गोफर लिंक्ड साइट, गोफर कॉर्नर, और गोफर स्पेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, द सेल रेफरेंस फॉर सेल रेंज ऑफ G2 M12 इज, आंसर चार ऑप्शन दिए गए, पहला G2.M12, G2 ये निशान देख रहे हैं M12, G2 निशान देख रहे हैं M12, G2 ये निशान देख रहे हैं M12। जो सही है कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए। 20वां क्वेश्चन आ गया है, टू व्यू हीटर एंड फुटर यू मस्ट स्विच टू, स्विच कैसे कर सकते हैं, हिंदी में बता दिया यार। चलो, फर्स्ट क्वेश्चन है नॉर्मल व्यू, सेकंड है प्रिंट लेआउट व्यू, थर्ड है प्रिंट प्रीव्यू मोड, और फोर्थ है बोथ बी एंड सी। 21 क्वेश्चन आ गया हमारा, एन ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी दैट enables users access to the internet, फर्स्ट ISP, सेकंड IRP, और थर्ड ISDN, और फोर्थ नन ऑफ द थ्री ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है ISDN स्टैंड फॉर, फर्स्ट आएगा इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क कनेक्शन, अगला है इंटरनेट सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क कनेक्शन, और थर्ड है इंटरनेट, स्पेलिंग गलत हो गई थोड़ी, नहीं ये ठीक है, ये स्पेलिंग गलत है, इंट्रानेट, इंटरनेट सर्विस डिजिटल नेटवर्क कनेक्शन, और अगला है इंटरऑपरेटेड जो भी है इंटरऑपरेटेड सर्विस, इंटरऑपरेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क कनेक्शन। नेक्स्ट, इन 1830 चार्ल्स बाबज designed a machine called the analytical engine, which the sold at the Paris exhibition. In which year was it exhibited? फर्स्ट चार ऑप्शन है, फर्स्ट 1835, सेकंड 1860, और तीसरा 1835, फोर्थ है 1870। नेक्स्ट, a modern fast mainframe digital computer can perform up to empty or operations per second, फर्स्ट ऑप्शन है 1000, सेकंड है
1 लाख, और ये है 1 मिलियन जो भी है, 1 मिलियन आप देखोगे 10 लाख, 10 लाख, और अगला है ये 1G अरब, 1 अरब। जो सही लगे कमेंट में लिखिए। 25 क्वेश्चन है, advances in computer hardware and software are generally classified into generation. We are currently in which generation? फर्स्ट आंसर है सेकंड, और सेकंड आंसर है थर्ड, और थर्ड है फोर्थ, और फोर्थ है फिफ्थ। यानी कि सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ कौन सी जनरेशन है? नेक्स्ट, 1 मेगाबाइट इज, देखिए पहला ऑप्शन दिया है, सेकंड ऑप्शन दिया है, थर्ड ऑप्शन दिया है, फोर्थ ऑप्शन दिया है। ये सभी अलग अलग दे रखे हैं, आपने जो सही लगता है कमेंट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द वर्ड वार्प फीचर, वर्ड वार्प फीचर क्या होता है आपको पता ही होगा। देखिए पहला, ऑटोमेटिकली मूव टेक्स्ट टू द नेक्स्ट लाइन व्हेन नेसेसरी। सेकंड है, अपीयर एट द बॉटम ऑफ द डॉक्यूमेंट, और थर्ड है, अलाउ यू टू टाइप आवर टेक्स्ट, और फोर्थ है, नन ऑफ द अबव। कमेंट करें जल्दी। और नेक्स्ट है, यू कैन अप्लाई ए डबल अंडरलाइन टू टेक्स्ट विद। पहला है, ये देखिए ये 3 नहीं आया यहाँ पे, ये दिया नहीं है यहाँ पे द, ठीक है, ये 3 नहीं है। द अंडरलाइन लिस्ट बॉक्स इन द फॉन्ट डायलॉग बॉक्स, फॉन्ट आएगा, फॉन्ट अपॉइंटी फॉन्ट है, ठीक है, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स। नेक्स्ट है, द अंडरलाइन बटन ऑन द फॉर्मेटिंग टूल बार, और अगला है, द सबस्क्रिप्ट ऑप्शन इन द फॉन्ट डायलॉग बॉक्स, और नन ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन, which of the following is not a basic step in creating a worksheet? First है, save the workbook, second है, modify the worksheet, और third है, enter text and data, fourth है, copy the worksheet। और 13 लास्ट क्वेश्चन है, ये 30वां 30 क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is not an option in the spelling dialog box? फर्स्ट है एडिट, सेकंड इग्नोर, थर्ड इग्नोर ऑल, और फोर्थ है चेंज। स्पेलिंग चेक डायलॉग बॉक्स के पूछे गए ऑप्शन क्या क्या है इसके अंदर। तो आशा करता हूं आपने बिल्कुल सही किया होगा। बारी आती है आपके आंसर की। आंसर देखना चाहते हैं, उतावले हो बैठे आप, यहाँ पे देखिए ये लिस्ट मैंने डाल दी है। अगर आपको लगता है मैंने कोई, हो सकता है मेरे से कोई गलत आंसर डाला गया हो, वो कमेंट कर सकता है। आप उसको डाउट हो चेक कर सकते हो, कहीं पर भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर बिल्कुल आप आपकी खुली चुनौती या चैलेंज मानिए, आप कहीं भी चेक कर लीजिए। आपको स्वतंत्रता है पूर्ण रूप से, कहीं भी आप चेक कर सकते हो। किसी क्वेश्चन में डाउट आता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अपने, या अपने बुक में लिख लीजिए। उसके बाद स्लाइड को दोबारा से चलाइए, तो फिर आप मिलाइए अपने क्वेश्चन को। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें और शेयर करें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप, उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और दूसरी टेलीग्राम में अभी आफ्टर सम आधे घंटे बाद मैं डाल देता हूँ टाइपिंग नोट्स और टाइपिंग पेज, वो आपने टाइप करना है, फिर मुझे दोबारा कमेंट करना टाइपिंग के बारे में। वीडियो अच्छा लगा लाइक